हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम नरेंद्र है। मैं आप सभी के लिए खांसी के सबसे अच्छे सिरप लेकर आया हूँ। खांसी दो प्रकार की होती हैं, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी को ड्राई कफ या नॉन प्रोडक्टिव कफ कहते हैं और नंबर 2 बलगम वाली खांसी को वेट कफ कहते हैं। इसे प्रोडक्टिव कफ के नाम से जानते हैं। नंबर 1 के बारे में हम ड्राई कफ के सिरप के बारे में जानते हैं। कोडिस्टार DX या कोरेक्स DX सिरप ये ड्राई कफ के लिए आते हैं। आस्थाकाइन DX सिरप ये भी सूखी खांसी के लिए आते हैं। और रेस्क्यू DX सिरप ये भी सूखी खांसी के लिए है। और ग्लेंट्रस DX या ग्लेंट्रस सिरप ये दोनों में काम आता है। खाली खांसी या बलगम वाली खांसी ये दोनों में काम आता है। नंबर 2 वेट कफ सिरप। वेट कफ मतलब बलगम वाली खांसी के लिए सिरप। नंबर 1 एस्क्रिल LS सिरप, कोरेक्स LS सिरप, या आस्थाकाइन LS सिरप, ग्लेंट्रस LS सिरप, रेस्क्यू LX सिरप, ग्लेंट्रस LS सिरप। इस सभी प्रकार की वेट कफ या बलगम वाली काफ़ी में प्रयोग किए जाते हैं। ये सबसे अच्छे सिरप माने जाते हैं। हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ कि हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे बेल आइकन को प्रेस करें।